दोस्तों, आप सबने बहुत से ऐसे लोगों को देखा होगा जिन्हें नींद में खर्राटे लेने की आदत होती है। इसके अलावा कई लोग ऐसे भी होते हैं जो कि सोने के दौरान अपने दांतों को करीचते हैं। वेल, ये दोनों फैक्ट ऐसे हैं जिन्हें आज तक कोई भी साइंटिस्ट एक्सप्लेन नहीं कर पाया कि इंसान सोते वक्त खर्राटे क्यों लेता है और अपने दांतों को क्यों करीचता है। इसकी कोई भी बायोलॉजिकल रीजन नहीं होती। इवन के जो लोग नॉर्मल रूटीन में भी खर्राटे नहीं लेते, वो भी जब थक जाते हैं तो अक्सर खर्राटे लेना शुरू कर देते हैं। साइंटिस्ट का कहना है कि ये एक नेचुरल फिनोमिना है, इसके पीछे कोई भी खास रीजन नहीं है और इसकी हिकमत सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।